इस वीडियो में हम देखेंगे पावर कॉर्ड कैसे चेक की जाए। पावर कॉर्ड को चेक करने के लिए हम दो तरीके इस्तेमाल करेंगे। पहला है कंटिन्यूटी मेथड और दूसरा है क्रॉस कंटिन्यूटी मेथड। कंटिन्यूटी मेथड के लिए पहले अपने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे लाएं। पावर कॉर्ड के जो प्लग टॉप है उस प्लग टॉप के हर पिन की के साथ रिस्पेक्टिव वायर की हम कंटिन्यूटी चेक करेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम रहा तो यहाँ कंटिन्यूटी नहीं दिखाएगी और इसका मतलब है कि हमारा पावर कॉर्ड ख़राब है। क्रॉस कंटिन्यूटी मेथड में हम हर एक प्लग टॉप की पिन का दूसरे वायर्स के साथ कंटिन्यूटी चेक करेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम है यहाँ पे तो कंटिन्यूटी दिखाएगा, इसका मतलब है कि वो वायर एक दूसरे के साथ शॉर्ट हो रही है और पावर कॉर्ड ख़राब है।